हेलो स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को बिजनेस अकाउंट में चैप्टर नंबर टू जो है इंसोल्वेंसी अकाउंट ए लेकिन नादारीना हिसाब हो उसमें मैं आज आप लोगों को सम नंबर थर्टीन कराने वाली हूँ तो यहाँ पे इस समय आप लोगों को ऐसा बोला गया कि श्री अनूप अनूप अप्लाइड फॉर इंसोल्वेंसी ऑन थर्टी मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव पोजिशन ऑन दैट डेट was as under yaha pe uski positions di gayi hai એટલે કે ગુજરાતી માં આપેલું છે કે શ્રી અનુપે તારીખ 31/3/2025 ના રોજ નાદાર અદારી ની અરજી કરી ત્યારે તેની સ્થિતિ નીચે મુજબ હતી ફર્સ્ટ અહીંયા પે ક્રેડિટર્સ دیا ગયા છે उसमे કોન કોન સે હે તો અનસીક્યોર્ડ ક્રેડિટર્સ એટલે કે બેન સલામત લેણદારો સેકન્ડ હે અહીંયા પે પ્રેફરન્શિયલ ક્રેડિટર્સ એટલે કે પસંદગીના લેણદારો થર્ડ હે અહીંયા પે ફર્સ્ટ મોર્કે મોર્ગેજ ઓન મોર્ગેજ ઓન બિલ્ડિંગ એટલે કે મકાન પર પ્રથમ ગીરો લોન સેકન્ડ હે અહીંયા પે કે સેકન્ડ મોર્ગેજ ઓન બિલ્ડિંગ્સ એટલે કે मकान पर बीजो गिरो लोन ठीक है उसके बाद यहाँ पर असेट्स दिया गया है और लास्ट में ऐसा दिया गया है कि श्री अनुप विद कैपिटल ऑफ रूपी टेन परसेंट इंटरेस्ट इज कैल इज रूपीस वन लेख एंड लॉस ऑफ द थर्ड लॉस ऑफ द थर्ड ईयर इज रूपीज सिक्सटी थाउजेंड टोटल ड्रॉइंग्स आर रूपीस सिक्सटी टू थाउजेंड एट अनुपे तरह वर्ष पहला एक लाख मूड़ी की धंधो शुरू करेलो मूड़ी पर दस टका વ્યાજ ગણવામાં આવે છે અને પ્રથમ બે વર્ષનો કુલ નફો એક લાખ છે અને જયારે ત્રીજા વર્ષની ખોટ સાહીઠ હજાર આપેલી છે અને તેનો કુલ ઉપાડ હજાર છે બાદ પે બિલ્સ બિલ્સ ડિસ્કાઉન્ટેડ આર ટેન થાઉઝન્ડ થાઉઝન્ડ ઓફ ઓફ ધ ટુ ઇઝ લાઇકલી ટુ બી ડિસનર્ડ એટલે કે વટાવેલી હુંડી દસ હજારની છે અને તેમાં બે હજારની હું ના કરાયેલ તેમ છે બાદ રિસિવર્સ એક્સપેન્સીસ એન્ડ રેમ્યુરેશન આર રૂપિસ ફાઇવ થાઉઝન્ડ અનસિક્યોર્ડ ક્રેડિટર્સ ઇન્કલુડિંગ ઇન ઇન્સોલ્વે વાઇફ્સ લોન રૂપીઝ ટેન થાઉઝન્ડ સી હેઝ ગિવન એટી પરસેટ ઓફ ધ લોન ફ્રોમ શ્રીધન શ્રીધન એટલે કે ગુજરાતીમાં એવી રીતનું આપેલું છે કે રિસીવરનું ખર્ચ અને મહેનતાણું રૂપિયા પાંચ હજાર છે બિનસલામત લેણદારોમાં નાદારણ નાદારની પત્નીની લોન રૂપિયા દસ હજાર છે ને એંસી ટકા તેમાં સ્ત્રીધનમાંથી આપેલ છે ઓર યાપર પ્રિપેર ક્યાં કરે તો પ્રિપેર સ્ટેટમેન્ટ અ સ્ટેટમેન્ટ ઓફ ય અફેર્સ એન્ડ ડેફિશિયન્સી અકાઉન્ટ એટલે કે ગુજરાતીમાં એવી રીતનું આપેલું છે કે સ્થિતિ દર્શક નિવેદન અને ટૂટ ખાતું તૈયાર કરવાનું છે તો અહીંયા પર સૌથી ફર્સ્ટ આપ લોકોએ શું પ્રિપેર کرنا છે તો સ્ટેટમેન્ટ ઓફ અફેર્સ એટલે કે સ્થિતિ દર્શક નિવેદન તૈયાર કરવાનું છે તો ਇਸ તરહથી અહીંયા પર આપ લોકોએ પ્રિપેર کرنا છે મેં ઓલરેડી બોલાય કે યે જહા પે ચેપ્ટર સ્ટાર્ટ ہوتا છે उसमें આગળ આપ લોકોએ ડાયરેક્ટલી સ્ટેટમેન્ટ دیا ગયા છે વો આપ લોકોએ લર્ન કરીને अच्छे से યાદ રાખના હોગા ઠીક હે તો હી અહીંયા પર સમ આપ લોકોએ આવનેવાલા હે તેમ ઉસકે બાદ एक यहाँ पे मोस्ट इंपोर्टेंट बात की है, जो सम नंबर थर्टीन है उसके जैसे कौन कौन से सम है तो यहाँ पे सम नंबर थ्री सिक्सटीन ट्वेंटी और ट्वेंटी वन ठीक है इतने ये चार जो सम से वो सेम टू सेम सम नंबर थर्टीन के जैसे ही है तो आप लोग ये वीडियो के बाद ये चारों के चारों सम अपने हिसाब से कर सकते हो तो यहाँ पे हम लोग सबसे फर्स्ट स्टार्ट करेंगे तो अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स आएगा एस पर लिस्ट ए तो लिस्ट ए के अकॉर्डिंग यहाँ पे अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स कितना दिया गया है रुपीज टू तो हम लोगों को यहाँ पे लिखना होगा टू लैख देन उसके बाद यहाँ पे आगे बिल्स डिस्काउंटेड दिया गया रुपीस टेन थाउजेंड मगर इसमें से जो भी डिसऑनर्ड हुआ है वो आप लोगों को इसमें से माइनस कर देना होगा तो कितना हुआ है तो रुपीस टू थाउजेंडी गुजराती वटावेली हुई नकार आई बे हजार रुपया नी तो वो आप लोगों को यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीस लेस कर देना होगा तो बाकी का यहाँ पे रिमेनिंग अमाउंट कितना बचेगा वन लेख नाइन्टी एट थाउजेंड ठीक है देन उसके बाद यहाँ पे लोन की बात की, की गई है किसकी लोन है तो इंसोल्ड नादा पत्नी है ऐसी रकम मगर इसमें क्या है और बाकी का या, यानी कि इसमें क्या है रिमेनिंग कितना है ट्वेंटी परसेंटेज है तो टेन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंटेज जो होगा वो इसमें प्लस हो जाएगा यानी कि वो हमारा यहाँ पे अनसिक्योर क्रेडिटर्स जो है उसमें बढ़ोतरी हो रही है यानी कि वो बढ़ रहा है इसीलिए तो हम लोग क्या कर देंगे प्लस ब्रैकेट में मैं लिख रही हूँ कि टेन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंटेज लेना है एट्टी परसेंटेज नहीं लेना है तो यहाँ पे आएगा टू थाउजेंड प्लस कर देना होगा तो फाइनल बाहर की कॉलम में कितना आएगा रुपीज टू ठीक है इस तरह से आप लोगों को लिख देना है उसके बाद आगे यहाँ पे आएगा लिस्ट बी ठीक है तो लिस्ट बी में क्या आता है तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे आप लोगों को दिया गया कि फर्स्ट मोटगेज ऑन बिल्डिंग एटले की मकान पर प्रथम गिरो लोन अपेली आप उसका रूपीज कितना है थर्टी थाउजेंड है तो आप लोगों को यहाँ पे लिख देना होगा थर्टी थाउजेंड तेन उसके बाद इसमें से आप लोगों को माइनस क्या करना होगा तो रियलाइज जो वैल्यू है वो तो यहाँ पे कितना दिया गया है तो लैंड एंड बिल्डिंग का सेवनटी थाउजेंड दिया गया है जो कीमत तो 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 उसके बाद आगे हम लोग देखेंगे लिस्ट सी के मुताबिक तो लिस्ट सी में क्या आता है यानी कि ये जो फोर्टी थाउजेंड का माइनस है वो हम लोग लिस्ट सी में लेके जाएंगे ठीक है लेस अमाउंट थ्री थ्री ऑफ कैरि टू लिस्ट सी एटले के जे जामीनगिरी ने उपजवा धारण कीमत है यहाँ लिस्ट सी खाते लई जो तो यानी कि ये हम लोग कहां पे लेके जाएंगे लिस्ट सी में ठीक है देन उसके बाद आगे यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो लिस्ट सी में आगे हम लोग क्या करेंगे तो आप लोगों को यहां पे सेकंड मॉर्टगेज ऑन बिल्डिंग दिया गया है ठीक है એટલે કે મકાન પર બીજી ગીરો લોન આપેલી છે ਉਸકાર રૂપિયા કેટના 70000 તો વો આપ લોકો કો યહાં પે લખ દેના હોગા 70000 ઓર જો લિસ્ટ બી મે સેમ લોગ લે કે આયે વો આપ લોકો કો યહાં પે લેસ કર દેના હોગા ઠીક હે તો હમ લોગ યહાં પે લેસ કર દેંગે રૂપિયા 40000 ઠીક હે ઇસમે સે ક્યા કરના કરના હોગા તો લેસ એસ્ટીમેટેડ વેલ્યુ ઓફ સિક્યુરિટીસ એટલે કે બાદ ક્રમ આવશે જામીનગીરી ની ઉપજવા ધારલ કિંમત लिस्ट बी मुजब मुझे, मुझे वाधारो होते थे तो लिस्ट बी में कितना आया था रुपीज फोर्टी तो थाउजेंड इसमें से हम लोग लेस कर देंगे तो बाहर की कॉलम में कितना आएगा रुपीस थर्टी थाउजेंडे आप लोगों को क्या दिया, दिया गया तो लेनदारो आप चे उसका कितना है रुपीज टेन थाउजेंड है तो वो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे लिख देंगे की प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स एज पर लिस्ट डी टेन थाउजेंड और उसको आप लोगों को कहाँ पे लेके जाना है तो सामने की साइड लेके जाना है तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे की लेस डिडक्शन लेस डिडक्टेड पर यानी कि रुपीज टेन लोग सामने लेके जाएंगे तो यहाँ पे नील हो जाएगा देन उसके बाद आप लोगों को डेबिट साइड का टोटल करना होगा किस तरह से तो टू लैख करना होगा प्लस करना होगा थर्टी थाउजेंड तो यानी कि टोटल कितना हो जाएगा टू लेख थर्टी थाउजेंड ठीक है अभी हम लोग यहाँ पे क्रेडिट साइड दे, देखेंगे कि क्या क्या आएगा जो भी ये वीडियो को देख रहा है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना और हाँ अगर आप लोगों को बिजनेस अकाउंट कोस्ट अकाउंट या में कोई भी चैप्टर के सम्स में डाउट हो तो ऑलरेडी मेरी चैनल की मेंबरशिप में सभी सम्स के सॉल्यूशन की पीडीएफ मैंने प्रोवाइड कर दी है तो आप लोग वहां पे जाके ज्वाइन बटन पे क्लिक करके आप लोग मेरी चैनल में मे, मेरी चैनल की मेंबरशिप ले सकते हो तो अभी हम लोग यहाँ पे क्रेडिट सेट देखेंगे तो क्रेडिट क्या आता है तो सबसे फर्स्ट असैर्स आती है तो असर में यहाँ पे क्या दिया गया कैश एंड बैंक ठीक है तो कैश एंड बैंक में हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कितना तो टेन है उसका बुक वैल्यू और रियलाइज वैल्यू कितना है तो रुपीज टेन थाउजेंड है ठीक है तो उसके बाद फर्नीचर दिया गया है कितना है तो रुपीस एटी थाउजेंड का है और उसका रियलाइज कितना है रुपीज ट्वेंटी थाउजेंड इस तरह से आप लोगों को लिखना है उसके बाद बिल्स रिसीवेबल इसमें नहीं आता है ठीक है तो ये अभी हम लोग नहीं लेंगे ये जितना भी हमारा हो रहा है वो आप लोगों को टिक करते जाना है ठीक है उसके बाद लैंड लैंड एंड एंड बिल्डिंग बिल्डिंग तो लैंडिंग land में कितना है 1, 50, और इसका रुपीज सेवेंटी थाउजेंड तो इसकी जो अमाउंट है वो ऑलरेडी हम लोगों ने इससे पहले यानी कि लिस्ट बी और सी में ले ली है ठीक है तो इसका मतलब ये अभी आ गया है उसके बाद मशीनरी में कितना दिया गया एटी थाउजेंड और फिफ्टी थाउजेंड तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे एटी थाउजेंड है मशीनरी का और यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड है उसका रियलाइज वैल्यू फैन उसके बाद स्टॉक दिया गया है फोर्टी थाउजेंड का है बुक वैल्यू और उसका रियलाइज है थर्टी थाउजेंड फैन उसके बाद डेटर्स दिया गया है ठीक है तो डेटर्स इसमें नहीं आता है तो यानी कि जितनी भी इंफॉर्मेशन थी असेट्स में वो हम लोगों ने ले ली है फैन उसके बाद ये हो गया लिस्ट ई के मुताबिक उसके बाद आगे हम लोग बढ़ेंगे लिस्ट एफ के मुताबिक तो उसमें क्या आएगा तो डेटर्स आएंगे इट लेके देवादारों आव तो डेटर्स आप लोगों को कितने दिए गए हैं रुपीस फिफ्टी थाउजेंड के तो आप लोगों को यहाँ पे लिख देना होगा फिफ्टी थाउजेंड इसमें तीन अलग अलग नहीं है कि गुड है डाउटफुल है या बैड है ठीक है डायरेक्टली क्रेडिटर्स दिया गया है तो फिफ्टी थाउजेंड है और उसका रियलाइज वैल्यू कितना है रुपीस थर्टी थाउजेंड तो इस तरह से आप लोगों को लिख देना है देन उसके बाद यहाँ पे मैंने बोला था कि बिल्स रिसीवेबल असेट्स में नहीं आता तो कहाँ पे आता है ठीक है तो वो आता है यहाँ पे लिस्ट जी में आता है यानी कि बिल्स रिसीवेबल एज पर लिस्ट जी हुंडी लिस्ट जी मुजबनू आपसे तो उसका अमाउंट कितना है तो एट थाउजेंड का है और उसका रियलाइज्ड वैल्यू भी कितना है रुपीस एट थाउजेंड तो हम लोग इस तरह से लिख देंगे एट थाउजेंड उसके बाद इसमें आप लोगों को क्या करना होगा तो माइनस कर देना होगा जो जितना भी हमारा रिसीवर्स का एक्सपेंसेस आया है वो यानी कि डिडक्ट करना है एक्सपेंसेस एक्सपेंसेस एंड रिसीवर्स इंसोल्वेंस एक्सपेंसिस नादारी रिसीवर खर्च, खर्च माइनस मा तो कितना दिया गया है रिसीवर्स एक्सपेंसिस दिया गया है तो वो यहाँ पे लेस हो जाएगा फाइव थाउजेंड ठीक है देन उसके बाद यहाँ पे जो हम लोगों ने लिखा था कि लिस्ट डी के मुताबिक हम लोग ये टेन जो है वो सामने की साइड लेके जाएंगे तो अभी यहाँ पे हम लोग लिख देंगे रुपीज क्या करेंगे तो माइनस करेंगे ठीक है तो यहाँ पे आएगा डिडक्ट प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स के प्रेफरेंसियल से तो हम लोग माइनस कर देंगे देन उसके बाद आप लोगों को तो टू लैख थर्टी थाउजेंड में से कौन सी अमाउंट लेस कर देनी है तो यहाँ पे जो हम लोगों ने लिखी थी टेन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड थर्टी थाउजेंड थर्टी थाउजेंड एट थाउजेंड ठीक है ये सभी माइनस करनी है और प्लस क्या करना है फाइव थाउजेंड और टेन थाउजेंड तो आप लोगों को यहाँ पे जो भी डिफरेंस मिलेगा वो डिफरेंस क्या हो जाएगा लिस्ट एच के मुताबिक यहाँ पे आप लोगों का आंसर आएगा ठीक है तो टोटल तो यहाँ पे सेम टू लेख थर्टी थाउजेंड ही आने वाला है ठीक है और लिस्ट एच के मुताबिक यहाँ पे आप लोगों का आंसर आएगा नाइन्टी सेवन थाउजेंड ठीक है एक बार यहाँ पे हम लोग कर, कर लेंगे कि टोटल कितना है टू लैख थर्टी थाउजेंड उसमें से आप लोगों को माइनस कौन कौन सी अमाउंट करनी है तो यहाँ पेउजेंड माइनस थर्टी थाउजेंड माइनस करना होगा यहाँ पे थर्टी थाउजेंड माइनस एट थाउजेंड और प्लस हम लोग क्या करेंगे फाइव थाउजेंड प्लस करेंगे टेन थाउजेंड रुपीज तो आ गया आंसर नाइनटी सेवन थाउजेंड तो ये यह यहाँ पे हो गया लिस्ट एच के मुताबिक आप लोगों का आंसर जो डिफरेंस आया वो उसके बाद यहाँ पे लास्ट में आप लोगों को बनाना होगा डेफिशियंसी अकाउंट खातु आपसे तो इसमें कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन आएगी तो ऊपर वाली सभी हम लोगों ने ले ली और यहाँ पे ऐसा दिया गया कि लास्ट में कि विथ कैपिटल ऑफ वन लेख यहाँ पे बिजनेस स्टार्ट किया था कैपिटल कितना था वन लेख रुपीज का तो वो हम लोग डेबिट साइड लिखेंगे कैपिटल एटले की गुजराती में थसे मूड़ी आप लाख रुपया नी उसके बाद आगे यहाँ पे आप लोग को प्रोफिट दिया गया कि टोटल प्रोफिट फॉर फर्स्ट टू ईयर्स वन लेख दिया गया है तो हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली क्या कर देंगे प्रॉफिट ये दोनों साल का कुल cool है यानी कि टोटल दिया गया है आप लोगों को वन लाख देन उसके बाद रुपीजेटेज इंटरेस्ट दिया गया है कैपिटल के ऊपर तो हम लोग इंटरेस्ट किस तरह से काउंट करेंगे तो आप लोगों को क्या करना होगा कैपिटल कितना है रुपीज वन लेख तो वन लेख इंटू टेन परसेंटेज करना होगा और ये कितने साल का है तो तीन साल का है ठीक है किस तरह से आप लोगों को पता चलेगा तो फर्स्ट जो दो साल है फर्स्ट टू ईयर है उसमें प्रॉफिट है और लास्ट का जो थर्ड ईयर है उसमें लॉस है यानी कि टोटल थ्री इयर्स यहाँ पे हो गए कुल यहाँ अगर त्रन वर्ष था है तो यानी कि आप लोगों को मल्टीप्लाई थ्री से करना होगा तो फाइनल आप लोगों को थर्टी थाउजेंड का आंसर मिल जाएगा देन उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे तो लिस्ट एच के मुताबिक हमारा आंसर कितना आया था नाइनटी सेवन थाउजेंड आया था तो वो भी हम लोग यहाँ पे लिख देंगे देन उसके बाद आगे आप लोगों को क्या करना है तो यहाँ पे दिए गए बिल्स डिस्काउंट कितना है टेन थाउजेंड का और उसमें डिस कितना हुआ है रुपीस टू थाउजेंड तो डिसऑनर जो है वो हम लोग क्रेडिट साइड लिखते हैं तो हम लोग लिखेंगे बिल्स रिसीवेबल डिसऑनर्ड और यहाँ पे आएगा टू थाउजेंड रुपीज ठीक है बाद यहाँ पे आगे हम लोग देखेंगे तो रिसीवर्स एक्सपेंसेस एंड रेमुनरेशन दिया गया है रुपीज फाइव थाउजेंड तो वो यहाँ पे क्रेडिट साइड आता है तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे कि रिसीवर्स रेमुनरेशन एटले की गुजराती में थसे के रिसीवनु मेहनताणु और यहाँ पे आएगा रुपीज फाइव थाउजेंड उसके बाद आगे यहाँ पे आप लोग को इन्फॉर्मेश दी गई है कि इन्सोलवेंसिस वाइफ लोन रूपीज टेन थाउजेंड सी हैज गिवन एटी परसेंटेज ऑफ लोन फ्रॉम अ यानी कि ट्वेंटी परसेंट का जो रिमेनिंग होगा उसकी यहाँ पे डबल इफेक्ट आएगी तो पहली हम लोगों ने डायरेक्ट अफेयर स्टेटमेंट में कर दी है और दूसरी हम लोग यहाँ पे डेफिशियसी अकाउंट में करेंगे एट्ले की पहलू जो है स्थिति दर्शक निवेदन में करेलू है और बीजी एंट्री टूट खाता में करवाने रहते तो वो किस साइड आएगी तो यहाँ पे डेबिट साइड आएगी ठीक है तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे कि इंसोल्वेंसिस वाइफ लोन और अमाउंट किस तरह से हम लोग लिखेंगे तो ब्रैकेट में लिखेंगे टेन थाउजेंड रुपीज इंटू ट्वेंटी परसेंटेज यानी कि टू थाउजेंड का आंसर आएगा ठीक है देन उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को लॉस दिया गया है कि थर्ड ईयर में क्या है लॉस है सिक्सटी थाउजेंड का तो प्रॉफिट हम लोग डेबिट साइड लिखते हैं और लॉस जो होता है वो हम लोग क्रेडिट से लिखते हैं ठीक है सिक्सटी थाउजेंड देन उसके बाद आगे यहाँ पे दिया गया है कि टोटल ड्राइंग्स कितना है एटले कुल ऊपर कितना अवेलेबल है तो वो सिक्सटी टू थाउजेंड तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे कि ड्राइंग्स कितनी है रुपीज सिक्सटी टू थाउजेंड एटले के से ऊपर उसके बाद आगे हम क्या करेंगे उजेंड तो तो इन दो इन दोनों का आप लोगों को माइनस करना है तो यहाँ पे कैश में क्या आएगा तो कुछ नहीं आएगा देन उसके बाद फर्नीचर में तो फर्नीचर में क्या आएगा एटी थाउजेंड माइनस ट्वेंटी थाउजेंड तो रिमेनिंग कितना बचेगा रुपीज सिक्सटी थाउजेंड उसके बाद यहाँ पे लैंड एंड बिल्डिंग दिया गया रुपीस वन लेख फिफ्टी थाउजेंड उसमें सेवेंटी थाउजेंड लेस कर देना होगा तो रिमेनिंग कितना बचेगा तो एटी थाउजेंड आएगा ठीक है तो वो हम लोग लिख देंगे एटी थाउजेंड मशीनरी में एटी थाउजेंड माइनस फिफ्टी थाउजेंड तो मशीनरी में आप लोगों का बचेगा रुपीस थर्टी थाउजेंड उसके बाद स्टॉक में कितना दिया गया रुपीस फोर्टी थाउजेंड और थर्टी थाउजेंड इन दोनों का माइनस कर देना होगा तो स्टॉक में आएगा रुपीस टेन थाउजेंडन उसके बाद आगे यहाँ पे डेटर्स दिया गया तो डेटर्स की एंट्री हम लोग किस तरह से करेंगे तो वो अलग से करेंगे यहाँ पे लिख देंगे एस पर लिस्ट एफ ठीक है यानी कि लिस्ट एफ के मुताबिक यहाँ पे डेटर्स की बात हम लोग करते हैं इसीलिए थाउजेंड तो माइनस थर्टी थाउजेंड तो आप यहाँ पे आप लोगों का आंसर मिलेगा ट्वेंटी थाउजेंड ठीक है और असेट्स का यहाँ पे हम लोग टोटल करेंगे तो सिक्सटी थाउजेंड प्लस एटी थाउजेंड प्लस थर्टी थाउजेंड प्लस टेन थाउजेंड तो यहाँ पे आप लोगों को वन लाख एटी थाउजेंड का आंसर मिल जाएगा ठीक है अभी हम लोग टोटल करेंगे तो 60,000 प्लस 62,000 टू थाउजेंड प्लस वन लेख एटी थाउजेंड प्लस 5,000 प्लस 20,000 20, तो आप लोगों को यहाँ पे आंसर मिलेगा थ्री लेख ट्वेंटी ठीक है इस तरह से आप लोगों को लिख देना है देन उसके बाद यहाँ पे डेबिट साइड हम लोग टोटल करेंगे तो वन लेख प्लस करेंगे वन लेख प्लस थर्टी प्लस नाइनटी प्लस करेंगे टू थाउजेंड तो यहाँ पे भी आंसर कितना आएगा थ्री लेख ट्वेंटी ठीक है तो इसी तरह से यहाँ पे ये यह जो सम नंबर थर्टीन था वो कंप्लीट होता है तो जब भी आप लोगों को एग्जाम में इस टाइप का सम पूछा जाए तो इस तरह से सॉल्व करना होगा तो यहाँ पे जो सम नंबर थर्टीन था वो कंप्लीट होता है आई होप यू अंडरस्टैंड एंड थैंक यू ऑल